हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल डबास राइडर पर। और भाई आज मैं आया हूँ आसा सुजुकी एफएस प्लाजा जगत फॉर्म ग्रेटर नोएडा। और भाई आज की जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपनी जो सुजुकी जिक्सर SF 250 है इसका चैन सेट कितना चल सकता है। एंड साथ में ये भी बताऊँगा कि अपना जो एयर फिल्टर है, ऑयल फिल्टर है, उसकी लाइफ कितनी है। और भाई मेरी बाइक अभी चल चुकी है करीबन 19,300 कुछ किलोमीटर। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ। सो भाई जैसे आप इसमें देख पा रहे हो अपनी बाइक चल चुकी है 19,377 किलोमीटर। और भाई इतनी चलने के बाद जो अपनी चैन सेट की जो कंडीशन है वो कैसी है और अभी कितना और चल सकता है वो अभी भाई से पूछेंगे। एंड ज़्यादा भाई शेयर कर देना इस वीडियो को। भाई अपनी बाइक के जो पार्ट था ये खुल चुका है। इसके बाद अब भैया चैन सेट अपना देख के बताएंगे कि इसकी कंडीशन क्या है। और अभी है ना काफ़ी टाइम से मैंने चैन लूप भी नहीं कराया था। बाकी हम नॉर्मल अपना 500 किलोमीटर पे चैन लूप और क्लीन कराते हैं और अपनी सारा काम बाइक का यहीं पे होता है भैया के पास ही। तो बड़े भाई चैन की कंडीशन क्या है अपने की फ़िलहाल के टाइम पे? अभी ठीक है। ठीक है। तो कितना और चल सकता है ये अभी मैक्सिमम 10,000 किलोमीटर और चलेगा। 10,000 और निकाल देगा ये? 19,000 कम से कम 30,000 किलोमीटर चैन सेट चलना ही चाहिए। 30,000 किलोमीटर से चलना चाहिए कम से कम। 500 किलोमीटर लूप लुब्रिकेशन कराते रहिए जी, चैन सेट की लाइफ बनी रहेगी। अच्छा। बेटर तो हर 500 किलोमीटर पे अगर हम चैन लूब और टाइट कराते हैं तो भाई कम से कम 30,000 चल सकता है भैया के हिसाब से। 19,000 हम इसे अभी चला चुके हैं और बाकी अभी देखते हैं आगे कितना हम इसे चला पाते हैं अपने हाथ से। समस्या लगी है आपको इसमें? अभी मुझे ना हल्की सी इसमें स्पीड डाउन से लग रही है, जैसे डाउन हो रही है। लुब्रिकेशन होगा अभी सेट हो जाएगा। तो अभी है ना मैं अपनी जो पिकअप था ना वो मुझे हल्का सा कम लग रहा था। आई थिंक ये सूखी पड़ी है इस वजह से। तो अभी है ना ये सारा काम कराते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अपनी बाइक की चैन की कंडीशन क्या होती है। अभी आप जैसे देख सकते हो भाई ये हाल है अपनी चैन का, बिल्कुल सूखा पड़ा है। और है ना काफ़ी टाइम से मैंने कराया नहीं है ये इसमें चैन लूप वगैरह। तो अब देखते हैं आगे क्या रहता है। एंड भाई मैं अपनी बाइक की जो चैन क्लीन है वो मैं हमेशा डीजल या पेट्रोल से कराता हूँ। मोस्टली टाइम मैं डीजल से कराता हूँ। और आज एक इत्तेफाक हुआ कि मैंने जो डीजल है वो लिए अपने घर के जो पास में पेट्रोल पंप था उससे। और जो डीजल था ना वो कैसा है मैं आपको वो दिखाता हूँ पहले। तो आपने डीजल देख सकते हो ये डीजल कैसा है। और इसमें देखो डीजल का कलर आप देख के बताओ कि भाई ये सच्ची में डीजल है या फिर कुछ और है। मतलब मुझे तो पानी लग रहा है, पानी की तरह का कुछ उसने दिया है। मैं और बाकी है ना मैंने उसे पंप वाले को बोला कि भाई ये तो बिल्कुल पानी लग रहा है। तो कहता है जी डीजल का कलर है ना चेंज होता रहता है। तो ये आज अपने साथ हुआ है। और इसमें भी है ना जैसे मैं इसमें कटोरे में डला हुआ देख रहा हूँ तो इसमें कोई नहीं कह रहा देखिए क्या डीजल है, कह रहा है भाई तो पानी है। तो भाई ये जो पंप वाले हैं ना बहुत बड़े चोर होते हैं। और मैं वहाँ पे ना वीडियो मैंने इसलिए नहीं बनाई कि खामखा का मैटर क्रिएट हो जाएगा। पिछली बार मैंने एक वीडियो ऐसी बनाई थी तो उसमें ना सबने मुझे बोला कि यार तुम गरीब आदमी के पेट पे लात मार रहे हो और खामखा इन्हें बदनाम कर रहे हो, ये वो वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें मुझे बोली गई थी। तो इसलिए भाई मैंने वहाँ पर कुछ रिकॉर्ड नहीं है, जो मैं वहाँ से लेके आया हूँ और ला के मैंने भैया को दिखाया। तो भैया कहते हैं कि यार पानी है तो इसमें तो है ही नहीं कुछ भी। तो ये 50% आई थिंक डीजल हो सकता है अगर हुआ तो इसमें। बाकी सारा पानी दे रहे हैं। बाकी अब क्लीन के बाद देखते हैं अपना क्या रहने वाला है। I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, having me, she's so bad. Can't beat the bread, the gas in the back of the set, having me, she's so bad. Can't beat the bread, the gas in the back of the set, having me, she's so bad. Can't beat the bread, the gas in the back of the set, having me, she's so bad. Can't beat the bread. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, having me, she's so bad. Can't beat the bread, the gas in the back of the set, having me, she's
भाई जो चैन है वो अपनी हो चुकी है लगभग बिल्कुल क्लीन, और जो चैन की आवाज़ है ना गोटियों की, वो बिल्कुल एक एक गोटियों की अलग से आवाज़ आ रही है। फ़िलहाल इस कंडीशन में हो चुकी है, और बिल्कुल जैसे नई आती ना चैन, बिल्कुल उस कंडीशन में कर दी है भाई ने। और अभी है ना एक बार भाई पूरा कर देते हैं, उसके बाद मैं दिखाता हूँ अपनी चैन की कंडीशन अभी क्या है क्लीन होने के बाद। सो भाई अगर बात करें अपनी जो चैन क्लीनिंग है और चैन लूब है इसके एक्सपीरियंस की, तो भाई अपना एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहा है। और भाई मैं है ना अपनी जितनी बार भी चैन लूब या क्लीन कराता हूँ तो अपने सचिन भाई से कराता हूँ यहाँ पे आशा सुजुकी पे। अगर आप भी भाई यहीं ग्रेटर नोएडा के आसपास से हो या फिर नोएडा से हो और आप इस साइड आ रहे हो और आपको अगर अपनी चैन लूब वगैरह करानी है तो आप भाई सचिन भाई के पास आओ और इनसे एक बार चैन लूब करा के देखो। अगर आपको मज़ा ना आ जाए ना तो भाई बताना। और दूसरी चीज़ यहाँ की जो प्राइसिंग है बहुत ही ज़्यादा तगड़ी प्राइसिंग है, कैमरे में नहीं बताऊंगा, आप पर्सनल आके एक्सपीरियंस करो, उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको प्राइसिंग कैसी लगी अदर शोरूम के मुकाबले में। सो भाई चैन लूब हो चुका है अपना कंप्लीट, और चैन की कंडीशन ऐसी हुई है बिल्कुल नया चैन सेट डल गया अपना। और जो भाई लुक आ रहा है ना बिल्कुल एकदम खिल के आ रहा है, पूरी बाइक में सबसे अलग चैन चमक रही है अपनी। एंड जैसे कि भाई मैं अपने ना आपको एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर की बता रहा था, तो भाई अपने इसके एयर फिल्टर की और ऑयल फिल्टर की लाइफ कितनी है वैसे एयर फिल्टर की बता दो। एयर फिल्टर की जी, जैसे अभी आपने एयर फिल्टर चेंज कराया जी, एक सर्विस छोड़ के दूसरी सर्विस में एयर फिल्टर चेंज करा लेना चाहिए। तो करीबन जो भाई अपनी लाइफ है ना ये है करीबन 7-8 हज़ार किलोमीटर के आसपास है एयर फिल्टर की, है ना। हाँ। आराम से 7-8 हज़ार आप आराम से चला सकते हो। और ऑयल फिल्टर की, ऑयल फिल्टर हर सर्विस पे ही चेंज होगा। ऑयल फिल्टर भी आपका हर सर्विस पे ही चेंज होगा। बाकी अगर आपका अपने ऑयल को लंबा चला रहे हो ना, अगर आप खींचना चाह रहे हो जैसे 5000-6000 तक चलाना चाह रहे हो तो उतने में भी आप उसको चला सकते हो आराम से, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप है ना 6000 मान के चलो कि 6000 आपने अपना ऑयल चलाया तो 6000 पे आपको ऑयल फिल्टर आराम चेंज हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और बाकी जो ब्रेक शूज़ हैं भाई उनकी लाइफ कितनी होती है अपनी? ब्रेक शू जैसे क्लच प्लेट इन सब जितना यूज़ करोगे उतना ही घिसेंगे, इनकी कोई वैलिडिटी नहीं होगी। अच्छा, वैसे कोई फिक्स नहीं होता कि आप ज़्यादा ब्रेक यूज़ करोगे तो ब्रेक ज़्यादा घिसेंगे, या कम यूज़ करोगे तो ज़्यादा चलेंगे, ऐसा होता है। तो भाई ब्रेक जितना आप यूज़ करोगे उस पर डिपेंड करता है, और जो क्लिच प्लेट है वो भी आपका इसी पे डिपेंड करता है। बाकी अपनी क्लिच प्लेट अभी ओके है, बाकी जब भी अपने में क्लिच प्लेट डलेगी तो अब की बार अपनी बाइक में डलेगी स्लीपर क्लच। हाँ, भाई ने मुझे बोला था कि मैं आपकी बाइक में स्लीपर क्लच डाल के दूंगा, तो जिस दिन भी अपनी बाइक का काम होगा क्लच प्लेट का अपने चैनल पे तो भाई वो स्लीपर क्लच का होगा, और वर्ल्ड की पहली जिक्सर अपनी बनेगी जिसमें कि स्लीपर क्लच होगा। तो भाई बने रहिए चैनल पे, और भाई अगर आप चैनल पे नए हो तो इसको कर देना सब्सक्राइब, और आप सभी का वीडियो देखने के लिए भाई बहुत बहुत धन्यवाद। और भाई अपने सचिन भाई नाम याद कर लो, जिसको भी आना है यहाँ पे आशा सुजुकी पे, भाई ये है अपना आशा सुजुकी सर्विस सेंटर, और साइड में भाई अपना शोरूम ये सर्विस सेंटर है। और यहाँ पे आगे भाई का नाम याद करना है सबसे पहले, जिक्सर का कोई भी काम कराना है सचिन भाई से कराना है।